मैं हमारी अतिथि निर्भया टीम प्रभारी सुश्री प्रियंका केवट दीदी जी से आग्रह करूंगा कि वे आकर हमारे छात्राओं का प्रोत्साहन करें। सभी को मेरा नमस्कार। थैंक यू सो मच यहाँ आने का मौका दिया। आप लोग धूप में खड़े हैं, परेशान हो रहे हैं, ज़्यादा तो नहीं बोलना मुझे, थोड़ा ही बोलना है। सबसे पहले मेरा क्वेश्चन है, आपने ये जो अभी किया किसी को पता है क्या है, इसका क्या मतलब? कोई भी एक बताइए। सावधानियां के लिए, अपनी सुरक्षा के लिए।